किसी भी शादी में जाना तो किसी को भी मत बताना कि आपको मेकअप आता है, हेयर स्टाइल आते हैं। चुपचाप से सन्नाटे वाला कमरा ढूंढो और उसमें जाकर बैठ जाओ, मेकअप करो, हेयर स्टाइल करो। मानती हूँ कि मुश्किल है सन्नाटे वाला कमरा ढूंढना, लेकिन आप कहीं भी गेस्ट हाउस के पीछे जाके या कहीं भी जाके कर लेना, लेकिन इतना नुकसान नहीं होगा। क्योंकि अगर एक बार किसी को पता चल गया कि आपको हेयर स्टाइल आते हैं, मेकअप आते हैं, तो शादी को एंजॉय करना तो आप भूल ही जाओ। वो बोलेंगे कि हमारा भी कर दो। और ऐसा भी नहीं कि वो प्रोडक्ट अपना यूज करें, आपके प्रोडक्ट पे ही टिक जाएंगे। ये चमकीला चमकीला सा लगा दो ना, हमाओ कर दो, हमाओ कर दो। और अगर आपने मना किया तो पूरी रिश्तेदारी में आपकी बुराई होगी। बहुत नखरेबाज लड़की है, बहुत घमंडी है, आता है मेकअप तो क्या हुआ, बहुत नौटंकी दिखाती है, हमारा कर देती तो क्या बिगड़